ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ABP ਸਾਂਝਾ ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮਨਜੋਤ ਸਿੰਘ। ਬੀਤੇ ਕੱਲ ਵੀ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਰਾਤ ਨੂੰ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਜ ਸਵੇਰੇ ਫੇਰ ਸੇਮ ਉਸੇ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ 6:30 ਵਜੇ ਦੇ ਕਰੀਬ ਇੱਕ ਧਮਾਕਾ ਹੁੰਦਾ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਵਿਅਕਤੀ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਹਲਕਾ ਜ਼ਖਮੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ ਦੇ ਸ਼ੀਸ਼ੇ ਵੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਟੁੱਟ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਮਹਿਜ਼ ਕਰੀਬ 400 ਮੀਟਰ ਦੂਰ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹੁਣ ਕਿ ਲਾਈਟਾਂ ਵੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਇਸੇ ਧਮਕ ਦੇ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਬੀਤੀ ਜਿਹੜਾ ਤੜਕਸਾਰ ਜਿਹੜਾ 6:30 ਵਜੇ ਧਮਾਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਟੁੱਟਦੀਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਲਗਾਤਾਰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ। ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਆਈਆਂ ਸੀ, ਫਿਰ ਚਾਹੇ ਉਹ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮਾਂ ਹੋਣ ਚਾਹੇ ਬੰਬ ਸਕੁਐਡ ਟੀਮਸ ਹੋਣ, ਤਾਂ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਇਹੀ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜਿਹੜਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਵੀ ਜਿਹਦੇ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇਹ ਬਲਾਸਟ ਦਾ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹੈਰੀਟੇਜ ਸਟਰੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਮਿਲਿਆ। ਤਾਂ ਲਾਈਵ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ABP ਸਾਂਝਾ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਜ਼ਰੀਏ ਦਿਖਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਹੁਣ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਰਸਤਾ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਸਹਿਮ ਭਰਿਆ ਮਾਹੌਲ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਇਹ ਵੀ ਦੱਸਣਯੋਗ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇਹ 2 ਤੋਂ 3 ਦਿਨ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਚਾਹੇ ਸ਼ਨੀ ਜਾਂ ਐਤਵਾਰ ਜਿਹੜੇ 3 ਦਿਨ ਬੜੇ ਵਿਅਸਤ ਦਿਨ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹ ਇਸੇ ਟਾਈਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਹੋਰ ਕਈ ਸੂਬਿਆਂ ਤੋਂ ਪਹੁੰਚ ਦਿੱਤਾ। ਉਸੇ ਤਹਿਤ ਅੱਜ ਜਿਹੜਾ ਏਰੀਆ ਕੋਰਡਨ ਕਰ ਲਿਆ ਗਿਆ, ਪੁਲਿਸ ਵੱਲੋਂ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਬਜ਼ਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜੇ ਵੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸੀ ਪੁਲਿਸ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂਚ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ, ਤਾਂ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮ ਦੇ ਇਲਾਵਾ ਜੇ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਮੋਹਾਲੀ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੀਮਾਂ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਸੀ। ਤਾਂ ਰਿਪੋਰਟ ਅਜੇ ਤੱਕ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੈਂਡਿੰਗ ਹੈ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਜਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਸੀ। ਪਰ ਹੁਣ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪੁਲਿਸ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਕੱਲ੍ਹ ਯਾਨੀ ਕਿ ਅੱਜ ਸੋਮਵਾਰ ਨੂੰ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿੱਥੇ ਪ੍ਰੈਸ ਕਾਨਫਰੰਸ ਕਰਕੇ ਇਸ ਹਮਲੇ ਜਾਂ ਮਾਫ ਕਰਨਾ ਇਸ ਬਲਾਸਟ ਬਾਰੇ ਧਮਾਕੇ ਬਾਰੇ ਜਾਣਕਾਰੀ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਹ ਦੇਣਗੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਸਬੂਤ ਹੈ ਟੁਕੜਾ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਜਿਹੜਾ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸ ਬਲਾਸਟ ਦੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੁਕੜੇ ਖਿਲਰਦੇ ਨੇ ਪੂਰੇ ਵਿਰਾਸਤੀ ਮਾਰਕ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਬੂਤ ਦਿਖਾ ਰਹੇ ਕਿ ABP ਸਾਂਝਾ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਜ਼ਰੀਏ ਕਿ ਇਹ ਵੀ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਹੈ ਜਿਸ ਜਦੋਂ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਬਲਾਸਟ ਜਿਹੜਾ ਕਿਵੇਂ ਜਗ੍ਹਾ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਖਿਲਰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਟੁਕੜਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਇਹ ਬਲਾਸਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ, ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਹੁਣ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਸਾਹਮਣੇ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਜਾਣ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਸੰਗਤ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਸਹਿਮ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਪੈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਮਹਿਜ਼ ਇਸ ਵਿਰਾਸਤੀ ਮਾਰਗ ਤੋਂ ਕਰੀਬ ਜਿਹੜਾ 400 ਮੀਟਰ ਦੂਰੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਰਸਤਾ ਪੈਂਦਾ ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਬਲਾਸਟ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਟੁਕੜੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਜਿਹੜੇ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਅਧਿਕਾਰੀਆਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਜਾਂਚ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਹੁਣ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ DCP ਭੰਡਾਲ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਟੀਮਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੋਹਾਲੀ ਤੋਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਰੈਂਸਿਕ ਟੀਮਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕੱਲ੍ਹ ਬੁਲਾਈਆਂ ਗਈਆਂ ਸੀ, ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਰਿਪੋਰਟ ਜਾਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਣੀ ਹੈ। ਪਰ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੋਈ ਵੀ ਰਿਪੋਰਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ ਗਈ। ਤਾਂ ਉਸੇ ਤੋਂ ਅਗਲੇ ਦਿਨ ਕਰੀਬ 6:30 ਵਜੇ ਦਾ ਸਮਾਂ ਜਿਹੜਾ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਇੱਕ ਹੋਰ ਧਮਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਵਿਰਾਸਤੀ ਮਾਰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਦਿਖਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਰਸਤਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਸ਼੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਤਾਂ ਵਿਰਾਸਤੀ ਮਾਰਗ ਜਿਹੜਾ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਬੁੱਤ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਲ ਇਹ ਧਮਾਕਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਸਾਰਾਗੜ੍ਹੀ ਪਾਰਕ ਸਾਰਾਗੜ੍ਹੀ ਸਰਾਂ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਸਾਰਾਗੜ੍ਹੀ ਕਾਰ ਪਾਰਕਿੰਗ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਮਹਿਜ਼ ਕੁਝ ਹੀ ਕਦਮਾਂ ਦੀ ਦੂਰੀ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਧਮਾਕਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਜਿਹੜੀ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਜਾਂਚ ਪੜਤਾਲ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਪੁਲਿਸ ਵੀ ਸਵੇਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਇਸ ਮੌਕੇ ਦੇ ਉੱਪਰ ਪਹੁੰਚ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਜਾਣਕਾਰੀ ਇਕੱਤਰ ਕਰਕੇ ਵਾਪਸ ਮੁੜੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਹੁਣ ਵੀ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਅਜੇ ਤੱਕ ਕੁਝ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਤੱਥ ਸਾਹਮਣੇ ਨਹੀਂ ਆਏ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਧਮਾਕਾ ਹੋਇਆ ਇਸ ਪਿੱਛੇ ਕਿਸ ਦਾ ਹੱਥ ਹੈ। ਬੀਤੇ ਦਿਨੀ ਵੀ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਭਗਵੰਤ ਸਿੰਘ ਮਾਨ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਵਿਦੇਸ਼ੀ ਤਾਕਤਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਸ਼ਾਂਤੀ ਨੂੰ ਜਾਂ ਮਾਹੌਲ ਨੂੰ ਭੰਗ ਕਰਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪਰ ਹੁਣ ਜੇਕਰ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ ਤਾਂ 2 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ 2 ਧਮਾਕੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਵੀ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਉੱਪਰ
भी जिहड़ी सवालिया निशान खड़े करदे ने कि जदों पुलिस वल्लों इस एरिए नूं कल ही कॉर्डन कर लिया गया सी तां कॉर्डन करन तों बाद फिर यह हरकत किवें हुंदी है तां किते ना किते परेशानी दा जिहड़ा कारण यह भी गल बनदी है। तां कल भी इसे इलाके दे उपर जिथे तुसीं हुण भी देख सकते हो कि धमक दे नाल जिथे लाइटां टुटियां ने तां उधर ही दूजे पासे रस्सियां बन के फोरेंसिक टीमां वल्लों इस नूं जांच जिहड़ी आ उह की जा रही सी। तां इस जांच तो इलावा हुण जेकर गल की जाए तो पुलिस वल्लों हुण की जिहड़े तत् सामने आउंदे ने यह भी एक जांच का विषय है। देखो मैं इस गल नूं समझदा हैगा, यह मेरी स्टेटमेंट नहीं है, यह मैं वैसे शेयर कर रहा तुहाडे नाल। मैं इस गल नूं समझदा हैगा कि तुहाडी बहुत वड्डी जिम्मेदारी है, तुसीं सवेर दा वेट कर रहे हो, इस करके वी वांट कि जद भी तुहानूं असीं बाइट दईए पूरी जिम्मेदारी नाल दईए। सो एक प्रोटोकॉल मैनू एक काइंडली तुसीं क्वेश्चन किवें पुछोगे, कौन पुछेगा, मैनू दो तीन क्वेश्चन जिहड़े पुछो मैं जवाब दूंगा। ठीक है। सो हजे तक दे जिहड़े जिवें कि जिवें कि तुसीं सारे जाणू हैगे हो पंजाबी इंग्लिश हिंदी क्या रहेगा जैसे जिवें कि तुसीं सारे जाणदे हैगे हो साडे कोल 5 मई सैटरडे तो लैके अज सवेर तक इत्थे जिहड़ी हैरीटेज स्ट्रीट है इत्थे दो लो इंटेंसिटी ब्लास्ट होए है। प्राइमा फेसी यह जापदा हैगा कि किसी देसी मटीरियल नूं तैयार करके एक बंब बनाया गया है, छोटा बंब बनाया गया जिन्हों एक्सपलोड किया गया, इहदे नाल कोई जानो माल का नुकसान नहीं होया है। यह जापदा हैगा कि यह लोकल प्रैपरेशन है क्योंकि सानू कोई भी कोई टेक्निकल डेटोनेटर या कोई एहो जी चीज़ नहीं मिली जिस तो यह साबित होवे कि कोई बहुत टेक्निकली एडवांस डिवाइस है। दोनों जड़े हैगे जिहड़ी प्रिलिमिनरी FSL रिपोर्ट्स है उस तो यह जापदा दस्या गया है कि यह लो इंटेंसिटी एक्सप्लोजिव का काम है। इस संबंधी साडी इन्वेस्टिगेशन ऑन है, साडे वल्लों थाने विच केस रजिस्टर कर लिया गया कोतवाली च ते हुण इस ते इन्वेस्टिगेशन ऑन है। देखो जी एहो जे यह बड़ा सेंसिटिव मसला हैगा, इहदे विच कई एहो जी चीजां साडे ध्यान विच हैगियां, जद तक इस चीज का फाइनल कोई कंकलूजन सामने नहीं आ जाता या साडे कोल कोई स्पष्ट नतीजा नहीं आ सकता मैं कुछ भी नहीं कह सकांगा। बट यस मैं इस गल का यकीन दवाना कि इस मुतलका जो भी पहलू हो सकते हैं संभावित पहलू उन्हें सारिया ते साडे वल्लों तहकीकात की जा रही है। देखो मैं ये कहना चाहूंगा कि जिवें मैं शुरू दस्या ये लो इंटेंसिटी एक्सप्लोजिव है। लो इंटेंसिटी एक्सप्लोजिव मतलब यह हुंदा है कि इहदे विच जिहड़ा कोई घरेलू समान हुंदा है जिवें कोई नाइट्रेट हो गया, कोई फॉस्फेट हो गया या जिवें पटाकियां पैन वाला समान है उस टाइप का मसला समान भी वरत्या गया हो सकता है। आम तौर पर इस तरीके का जिहड़ा हुंदा है समान वह दहशतगर्दी च घट देखा गया है ते कोई ना कोई जो लोग शैतानी करते हैं या कोई इस तरीके की कोई गड़बड़ करते हैं उन्होंने संबंधित पाया जाता है। हाँ यह बहुत मंदभागी गल है ते इहदे मद्देनजर हुण शहर विच ते इस इलाके च साडी जिहड़ी पुलिस दी मुस्तैदी है वो होर वधाई गई। पर सर चशमदीद गवाह कहिंदे कि जिहड़ा दूसरा धमाका है उस वेले इत्थे पुलिस दी कोई डिप्लॉयमेंट नहीं सी। इनफैक्ट जिहड़े चशमदीद उन्होंने सानू दस्या सी इस वेले धमाका होया इहदे धमाके वाले दे बहुत नेड़े ही साडी पुलिस दी प्रेजेंस भी सीगी ते जिहड़ा इस एरिया विच सिविल सिक्योरिटी जिहड़ी है उहदा चौकीदार भी मौजूद है। पुलिस दे सामने भी अजिहा होना कितना कितना नेगलेक्स नहीं शो करदे कोई एक एडे वड्डे शहर विच एडे वड्डे तुसीं सारे जाणो कि इत्थे किन्ना वड्डा कट ते किन्नी ज्यादा आवाजाई हुंदी है इहदे विच जिहड़े बंदे दी जो मंद भावना नाल एक्ट करना हुंदा है उहदे वास्ते इह संभावना वध जांदी है। जिवें जिहड़ी इसे गल नूं मैं मद्देनजर रखदे होए तुहानूं दस्सिया सीगा कि साडे वल्लों हुण होर ज्यादा चौकसी ते मुस्तैदी वधाई जा रही है कि इहो जे अनसना वास्ते इहो जे काम करने होर भी मुश्किल कीते जा रहे साडे वल्लों बहुत सारी CCTV फुटेज जिहड़ी उह खंगाली जा रही है। CCTV फुटेज विच कुछ सानू इहो जे पहलू नजर च आए जिन्हां ते हजे तहकीकात दी लोड़ है ਉਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹਜੇ ਸਾਂਝੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ ਬਟ ਇਹ ਹਜੇ ਕਾਰਵਾਈ ਸਾਡੀ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ। ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਕੋਈ ਉਸਨੇ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਫਟਾਇਆ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਹਜੇ ਤੱਕ ਕੰਜੈਕਚਰ ਹੈਗੇ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਕੋਈ ਵੀ ਸਪਸ਼ਟ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਸੰਭਾਵਿਤ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗੀ ਇਹ ਸਾਡਾ ਤਹਿਕੀਕਾਤ ਹੈ। ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਜਿਵੇਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋਇਆ ਤੇ ਮਾਨਯੋਗ DG ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਗਏ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕੋਈ ਸੂਚਨਾ ਆਏਗੀ
असि थोड़े ध्यान च लैंदे रहांगे। मैं सारी संगत नूं दसना चाहूंगा कि तुहाडी पंजाब पुलिस तुहाडी चौकसी वास्ते तुहाडी सुरक्षा वास्ते पूरी तरह मुस्तैद है। ये किसे माड़े बंदे ने इस पावन इलाके का इसका फायदा चक के इत्थे इस तरीके की जिहड़ी घटना कीती है ये बहुत माड़ी गल है। तो असी जल्दी तफ्तीश नूं मुकम्मल करके इन्हां बंदिआं नूं गिरफ्तार करांगे ते ओह जी असी घटना अगे हुण तों रोकांगे। सर इक रस्सी दा भी इस्तेमाल होया जिस तरीके नाल दस्सा जा रहा है कि उत्थे कोई बंदा आया सी, इस तरह दी भी गल सामने आ रही सी। बहुत सारियां गल्लां जी पर इह तफ्तीश दे पहलू हैगे। फोरेंसिक ने हजे तक अपना कोई फाइनल नतीजा नहीं दिता है, लेकिन फोरेंसिक टीम ने जो मुढ़ली तौर ते सानू सूचित किया है वो ये दस्या है कि ए लो इंटेंसिटी एक्सप्लोसिव यूज हो। साढ़े हिसाब नाल दो या तीन है, लेकिन कुछ मीडिया रिपोर्ट ज्यादा दस रही है, असि इस गल नू वेरीफाई कर रहे हैं, लेकिन कोई भी सीरियस इंजरी नहीं। स्टेटमेंट आई थी कि चिमनी तो नहीं, ए कोई एक किसी तरीके का र्यूमर या गलत फहमी जड़ी है ये फैल गई है। एक मुढ़ली तौर पर गल चली सी कि शायद उस रात क्योंकि बहुत जोर दी तूफान आया सीगा तो एकदम टेम्परेचर ड्रॉप होया सी कि किते प्रेशर ड्रॉप होने करके शीशे था, क्योंकि पहली रात ये खबर नहीं हुई सी कि उस वेले ब्लास्ट होया या कोई इस तरीके का धमाका होया है। सो ए कोई एक अफवाह या कोई गलत फहमी लोगों च फैल गई है, लेकिन इस संबंधी मैं पहले स्पष्ट कर चुका हूं। मेरे वास्ते इस वेले कहना पॉसिबल नहीं है, हाँ काफी सिमिलर है। सो थैंक यू वेरी मच, मैं तुहानू सारे नूं धन्नवाद करदा हां जी। साडी आवाज पब्लिक तक लैके जाओ, जिवें मान्योग डीजी साहब ने सानू सूचित किया है, पंजाब पुलिस पूरी तरह सक्षम है, पूरी तरह इस काम ते जुटी हुई है, पूरा लॉ एंड ऑर्डर जिहड़ा हैगा कंट्रोल च है, ते सानू यकीन है कि बहुत जल्दी असी इहनू इस केस नू ट्रेस करके असी लोगों नू गिरफ्तार कर लांगे। हरिमंदर साहब तो महज 400 मीटर दूरी दे उपर अज सवेरे तड़कसार भी एक जिहड़ा धमाका हुंदा है, तां करीब 6:30 बजे दा समां दस्सिया जांदा है, जिस तों बाद पुलिस भी जिहड़ी है मौके दे उपर पहुंची है, ते नाल दी नाल फोरेंसिक टीमां भी जिहड़ियां सी ओह मौके दे उपर पहुंच के अपनी जांच पड़ताल कर रहीआं ने। तां फिलहाल एक वार तस्वीरां जिहड़ियां ने ओह दिखा दिंदे आं भी इस जगह दे उपर जिथे ब्लास्ट होया, तां हुण भी जेकर गल कीती जावे तां पुलिस वल्लों उस इलाके नूं कॉर्डन किया होया है, तां नाल दी नाल उस जगह दे उपर निशान जिहड़े ने फोरेंसिक टीमां वल्लों बनाए गए ने, जिथे कि धमाके तों बाद जिहड़ी कंधां दे विच जिथे इह धमाका कहे जिहड़ी समगरी सी ओह लगी है, तां समगरी लगन तों बाद जिथे निशान बने हुए साफ दिखाई दे रहे ने, तां नाल दी नाल हुण इह वी गल जिहड़ी सामने आ रही है कि बीते शनिवार जिहड़ी रात नूं भी जदों धमाका हुंदा है तां उह वी बिल्कुल इसे जगह ते हुंदा है, तां उस वक्त भी जेकर गल की जाए तो करीब 3 तो 4 लोग ने जिन्हां दे हल्कियां सट्टां जिहड़ियां लगदियां, तां हल्कियां सट्टां लगन तों बाद भी जिहड़ा पुलिस वल्लों उहनां नूं फस्ट एड जिहड़ी दवाउण तों बाद वापस भेज दिता जांदा, तां बीती जिहड़ा अज सवेरे तड़कसार भी जिहड़ा धमाका हुंदा है तां धमाके होण तों बाद एक व्यक्ति जिहड़ा नज़दीक इस जगह दे उपर लेटिया होया सी तां उस वक्त भी जेकर गल की जाए तां एक व्यक्ति दी जिहड़ियां हल्कियां सट्टां लगन तों बाद उसनूं फस्ट एड पुलिस वालों करा के वापस भेजा जाता है, तो नाल दी नाल ये भी दसना बनता है कि इस जगह के उपर जी गड्डी एक खड़ी सी, गड्डी के भी शीशे जिहड़े मौके के उपर ही जिहड़े टुटते हैं, तो खिलरिया होया जिहड़ा कच भी इस गल का जिहड़ा सबूत है कि इत्थे धमाका जिहड़ा ओह किन्नी जोर दी होवेगा। तो हुण भी जेकर गल की जाए तो यह जिहड़ा बड़ी व्यस्त जिहड़ा रस्ता है विरासती मार्ग, तो श्री हरिमंदर साहब जाण वाले जिहड़े लोग ने श्रद्धालु ने ओह इसे रस्ते थाणी ज़्यादातर जिहड़े ने सचखंड श्री हरिमंदर साहब नतमस्तक होण दे लई पहुँचते हैं, तो नतमस्तक होण दे लई इह विरासती मार्ग जिहड़ा हाल गेट तो हुंदा होया करीब सचखंड श्री हरिमंदर साहब के बाहर घंटा घर चौंक दे विच जाके खत्म हुंदा है, तो उस तों बाद जेकर गल कीती जावे तो हुण भी इस इलाके दे विच जिथे पूरी जिहड़े श्रद्धालु आउण वाले ने उन्हां दी भीड़ है, तो व्यस्त रस्ता पूरी तरह है, तो पुलिस अधिकारियों वल्लों भी हुण जगह जगह दे उपर जिहड़ी नाकाबंदी की गई है, पर नाल दी नाल ये भी दस देना चाहुंदे आ कि जदों कल पुलिस वल्लों इस रस्ते नूं कॉर्डन किया गया सी तां क्योंकि शनिवार रात नूं भी धमाका जिहड़ा ओह इस जगह ते होया सी तां उस समय करीब 4 तों 5 लोग जिहड़े ने ओह हल्कियां सट्टां लगदियां ने उन्हां दीआं, ते नाल दी नाल जिहड़े शीशे भी ने ओह इस नज़दीक इलाके दे ओह टुटदे ने, तां हुण भी जेकर गल की जाए तां बिल्कुल इस तरह ही होया है, तां जिथे गड्डी दे शीशे टुटदे ने तां उसे नाल जिहड़े आ नज़दीक लगियां लैंपां भी जिहड़ियां ने ओह लाइट लैंप जिहड़ियां ने ओह टुटदियां ने, तां हुण भी जेकर गल की जाए तां एक रस्ता जिहड़ा
पुलिस वालों बंद कर दिता गया आम लोगों के जान लिए जा श्रद्धालु जड़े ने सिर्फ एक रस्ते थाने ही जा रहे हैं हरिमंदर साहब तो उधरों वापस आ रहे हैं। महज 400 मीटर दूरी के उपर बन जड़ा यह रस्ता जिस जगह के उपर शनिवार भी धमाका होंदा है तो नाल दी नाल हुण अज सोमवार सड़कसार भी जड़ा धमाका होंदा है तो हुण पुलिस अधिकारियों वालों भी जड़ा पहला इकला जिस जगह के उपर धमाका होंदा है वह इलाके कोर्डन किया गया सी तो हुण जिहड़ा एक पूरा विरासी मार्ग का एक रस्ता जिहड़ा वह कॉर्डन कर लिया गया तो उसते कब्जा करके जिहड़ी जांच पड़ताल वह की जा रही है। बीते कल भी फोरेंसिक टीमां जिहड़ी आ अमृतसर तो अलावा मोहाली तो जिहड़ी फोरेंसिक एक्सपर्ट टीम जिहड़ी सी वह बुलाई गई सी तो हुण जेकर गल की जाए तो अजे केवल अमृतसर की लोकल टीम ही जिहड़ी वह जांच कर रही है तो इस दे विच भी किहड़े मायने ने कि जेकर पुलिस वल्लों इस जगह दे उपर जांच करन दे लई इसनूं कोर्डन किया गया सी एरिए नूं तां फिर यह जिहड़ा धमाका अगले दिन जिहड़ा सोमवार सवेरे धमाका हुंदा है तां यह किवें हुंदा है तां पुलिस की अणगहली जिहड़ी है वह इस दे विच साफ झलक रही है कि जेकर कोर्डन किया होया इलाके दे विच फिर तो दुबारा किसी ने शरारत की है जां फिर कोई धमाका जिहड़ा किया गया वह किस जिहड़ा रस्ते राही किया गया होवेगा तो पुलिस खुद बेखुद इस चीज़ नूं लैके जिहड़ी परेशान दिखाई दे रही है तो वख-वख जिहड़े पुलिस अधिकारी सी मौके दे उपर पहुँच रहे ने कई सीनियर अधिकारी भी जिहड़े सी उहो पहुँच के जांच पड़ताल विच जुटे हुए ने पर कुछ भी चीज़ जिहड़ी अजे तक उहो सामने नहीं आ रही कि हरिमंदर साहिब दे नज़दीक यह जिहड़ा धमाका हुंदा है तो इस दे विच की जिहड़ी वजह हो सकती है फिर चाहे उहो आम जिहड़े लोग ने श्री हरिमंदर साहिब जाण दे लई उन्हां दे विच सहम दा माहौल पैदा करना है जां फिर की गल जिहड़ी है उह पुलिस खुद इस इन्हां कारणां दा जिहड़ा पता लगाउण दे लई ही पूरा एरिया कॉर्डन किया गया तां इस दे विच जेकर गल कीती जावे तां जिहड़े इस इलाके दे SHO ने जां फिर ACP जां DCP जां होर कई जिहड़े अधिकारी ने मौके दे उपर पहुंचे हुए ने तां नाल दी नाल अजे पुलिस भी कुछ भी कहण दे लई तैयार नहीं है सिर्फ इको गल पुलिस वालों कही जा रही है कि जांच जिहड़ी है वह सामने जांच कर रहे हैं तो जांच दे विच बीते कल भी की सामने आया जां फिर फोरेंसिक टीमां जिहड़ियां सी उह की जांच करके गईयां तां उन्हां ने की जानकारी जिहड़ी है दित्ती है इस बाबत अजे कुछ भी जिहड़ा है वह नहीं दस्या गया तां हुण जेकर गल कीती जावे तां इस पूरे इलाके नूं जिथे कॉर्डन करके सर्च ऑपरेशन जिहड़ा है वह चलाया जा रहा है तां सर्च ऑपरेशन चलाउण तों मगरों हुण अज की चीज़ जिहड़ी सामने आ रही है फिर चाहे वह ब्लास्ट होने तो बाद छोटे छोटे टुकड़े होण जां होर चीज़ां जिहड़ियां ने उह पुलिस नूं मिलियां ने तां फोरेंसिक टीमां ने उह सैंपल कलैक्ट करके जांच दे लई भेज दित्ते ने। कैमरा परसन सिकंदर दे नाल मनजोत सिंह ABP सांझा अमृतसर। ABP सांझा जोश जज्बा जुनून।